ड्रेनेज पाइप सेटअप हमेशा प्रॉपर प्लानिंग और एक्यूरेट मार्किंग से स्टार्ट होता है, जहां पाइप रूट्स और स्लोप डायरेक्शन क्लियरली डिफाइन की जाती है ताकि वाटर फ्लो स्मूथ रहे। ट्रेंचेस को केयरफुली प्रिपेयर और लेवल किया जाता है, फिर पाइप्स को रिक्वायर्ड लेंथ के मुताबिक कट करके करेक्ट स्लोप के साथ प्लेस किया जाता है ताकि ब्लॉकेज ना हो। जॉइंट्स और फिटिंग्स को टाइटली कनेक्ट किया जाता है ताकि लीकेज का चांस ना रहे। लेवल टूल्स की मदद से अलाइनमेंट चेक की जाती है और फाइनल स्टेज में बैक फिलिंग करके पाइप्स को फर्मली फिक्स किया जाता है। जब प्रॉपर टेक्निक और स्किल टीम वर्क यूज होता है तो ड्रेनेज सिस्टम स्ट्रॉन्ग, एफिशिएंट और लॉन्ग लास्टिंग बन जाता है। बुरक बिल्डर्स के साथ सीखते रहो।